दोस्तों अगर आपके पास Realme 15 Pro 5G मोबाइल है तो दोस्तों उसके अंदर मनपसंद रिंगटोन को कैसे सेट करेंगे। ठीक है, तो आपको जाना अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर जाने के बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ मिल जाएगा साउंड इज वाइब्रेशन। ठीक है, इस पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आना है, यहाँ पे मिल जाएगा आपको रिंग टोन का ऑप्शन, रिंग टोन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को क्लासिक पर क्लिक करना है। यहाँ पे अपने मनपसंद रिंगटोन को बजा के सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है जो भी आप लोग रिंगटोन लगाना चाहते हैं। यहाँ पे अपने मनपसंद रिंगटोन को सेलेक्ट कर लेना है। सो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना है।